हेलो दोस्तों, अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपको भी इस तरह पॉइंटर की ज़रूरत पड़ेगी या पड़ती होगी। आप किसी भी टाइम अपने वीडियो में समझाने के लिए या जैसे किसी भी चीज़ के समझाने के लिए अगर ऐसे कहीं पर जाते हैं तो लोगों को बराबर समझ में नहीं आता है। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि ऐसा पॉइंटर कैसे यूज होता है तो बने रहिए वीडियो के साथ। सही है? जैसे आप हमारा कंप्यूटर या लैपटॉप में जैसा माउस होता है, वो एरो होता है, ऐसे ही इसमें भी ये ज़रूर ये ऐसे एरो आपको देखने को मिलेगा। तो बने रहिए वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धर्मवीर और आप देख रहे हैं सिरवाली टेक। तो बने रहिए वीडियो के साथ। तो चलते हैं आगे वीडियो में और समझाते हैं कि हमको एक कौन सी एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमको सबसे पहले प्ले स्टोर को खोलना पड़ेगा। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद हमको यहाँ पर टाइप करना पड़ेगा ऑलवेज विजिबल माउस। तो दोस्तों ये है मेरा ऊपर ही है, जैसा मैंने तो इसको डाउनलोड कर रखा है ये वाला। और जैसा ये मेरा ओपन हो गया तो आपको ये प्ले स्टोर में जाके ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेने का है। इसको ओपन करेंगे। सही है फ्रेंड्स। और यहाँ पर ये ऑफ रहेगा, इसको आपको परमिशन देना पड़ेगा। ये ऑफ हो जाएगा। सही है, ये ऑफ हो जाएगा, ऑन हो जाएगा और यहाँ से इसको परमिशन दे दीजिएगा। सही है, इन दोनों को यहाँ से वो देना पड़ेगा। ये आपका ये पॉइंटर आ गया है यहाँ पर। सही फ्रेंड्स। और तो इसमें काफ़ी सारी सेटिंग है। ये एक तो बैकग्राउंड का है बहुत सारी, और दूसरा आपको इसमें काफ़ी सारी सेटिंग देखने को मिल जाएगी। जैसा ये एडवांस फीचर है तो इसमें आपको ये एरो है, इसको आप हाइड भी कर सकते हैं और वो भी कर सकते हैं। जब आपको ज़रूरत पड़ेगी तब आप इसको निकाल सकते हैं, और जब आपको इसको नहीं ज़रूरत पड़ेगी तो तब इसको आप वो कर सकते हैं। तो इसमें जैसा माउस का भी एरो आएगा तो इसको आप हाइड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये एप्लीकेशन बहुत ही यूजफुल है, क्योंकि अगर आप एक यूट्यूबर है, वीडियो बनाते हैं, अगर आप कुछ भी समझाते हैं किसी चीज़ पे जाने के लिए, जैसे हम ये ऐसा लेके जाएंगे, ये किसी भी चीज़ में इसको छोड़ देंगे, ये किसी चीज़ के बारे में हम बता रहे होंगे कि जैसे हमने यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पर जाएंगे, ऐसे जाएंगे, इधर जाएंगे, उधर जाएंगे, तो किसी भी चीज़ को हम प्रॉपरली समझा सकते हैं और जो व्यूवर है, देखने वाले, उनको बराबर समझ में आ जाएगा कि ये यहाँ पर बताया, इस आदमी ने यहाँ पर बता नहीं रहे, यहाँ पर ये लिखा था और यहाँ पर ये जाके, तो ये ज़रूर यूज कीजिए। सही दोस्तों। और वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और ज़रूर करना।